पुष्कर में जोरदार बारिश, पुष्कर का परिक्रमा मार्ग हुआ लबालब। ये आप देख सकते हैं किस प्रकार से परिक्रमा मार्ग में पानी भर गया है। 1 से 1.5 फीट पानी इस परिक्रमा मार्ग पर भर गया है। पुष्कर का पवित्र परिक्रमा मार्ग देखिए, पानी कितना है, 1.5 से 2 फुट सड़क पर है। लोगों का निकलना दूभर हो गया है। श्रद्धालु यात्री है किस प्रकार से इस पानी से निकल रहे हैं। बरसाती और सीवरेज का पानी है मिक्स हो गया है। पुष्कर का पवित्र परिक्रमा मार्ग है। ये गाड़ियाँ भी किस प्रकार से चल रही है आप देख सकते हैं। ये देखिए, जे